तो दोस्तों स्वागत है यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है डिजिटल विकास 111। ओके दोस्तों, आज हम सीखेंगे मोबाइल का जो रिंगटोन होता है वो कैसे किस सेटिंग में होता है, उसको हम सीखेंगे, सेट करेंगे रिंगटोन। ओके, हम जाएंगे सेटिंग में जाने के बाद आपको देखना है, इसमें आ जाना है आपको। बता रहे हैं अभी, साउंड एंड वाइब्रेशन, ये दिख रहा है ना सिंबल, ये स्पीकर का, इसमें आपको क्लिक करना है। और ये दे रहा है साउंड, दे रहा है वाइब्रेट, दे रहा है म्यूट, दे रहा है। तो हम साउंड पर रहने देते हैं, इसे ओके कर देते हैं। वाइब्रेट एंड रिंगटोन, इसे ओके कर दिया तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे रिंगटोन का ऑप्शन दे रहा है। ये सेट हो गया। ओके, ये सेट हो गया। और इस तरीके से आप अपना वॉल्यूम बढ़ा सकते हैं इसका इसका वॉल्यूम हो गया, नोटिफिकेशन वाइब्रेशन पैटर्न हो गया, ये सब आप सेट कर सकते हैं। ये सेट हो चुका है। ओके दोस्तों, ठीक है दोस्तों, या मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।